अरहर दाल, जिसे आयुर्वेद में आड़की कहा जाता है, एक अत्यंत पौष्टिक दाल है। यह दाल पचने में हल्की, बल देने वाली और शरीर को ऊर्जा प्रदान करने वाली होती है। आयुर्वेद के अनुसार आड़की दाल कफ और पित्त दोष को शांत करती है तथा अग्नि को बढ़ाती है। आचार्य चरक ने कहा है, आड़की लघु रूक्षा च कफ पित्त विनाशिनी बल्यादीपनी हृदया पथ्या रोगनाशिनी, अर्थात आड़ की दाल हल्की, रूखी, बल देने वाली और स्वास्थ्य के लिए हितकारी है।